तो हाय गाइस, मैं आ चुका एक नए वीडियो के साथ। आज हमारे पास यामाहा का PSR 290 आया है। इसके अंदर प्रॉब्लम है, कस्टमर ने कहा कि वॉल्यूम नहीं आ रही है उसके कीबोर्ड में। तो यही हमें चेक करना है इस कीबोर्ड में कि वॉल्यूम क्यों नहीं आ रही है। तो पहले इसको ओपन करते, फिर कहाँ पे क्या प्रॉब्लम है वो चेक करते। एक्चुअली आपको एक बार दिखा देता हूँ ऑन करके, वॉल्यूम नहीं आ रही है। साउंड बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, कुछ भी नहीं है, वॉल्यूम भी फुल है। फिर भी नहीं आ रही है। इसको ऑफ करते और इसको ओपन करते पहले, फिर चेक करते। तो गाइस हम ये ओपन कर चुके हैं। चेक करते इसको कहाँ पे क्या प्रॉब्लम है। शायद पहले इन्होंने यामाहा से मदरबोर्ड चेंज कराया है। कंडीशन एकदम न्यू दिख रही है इसकी, पर प्रॉब्लम इसमें नहीं हो सकती, लेकिन किसी और पीसीबी में प्रॉब्लम हो सकती है, जो वॉल्यूम नहीं आ रही है, या फिर स्पीकर का भी प्रॉब्लम हो सकता है। स्पीकर तो चेक कर लिए, प्रॉब्लम नहीं दिखी। अब मेन पीसीबी में चेक करते हैं क्या प्रॉब्लम है। वीडियो देखने के लिए जुड़े रहिए गाइस। तो गाइस ये रिपेयर हो चुका है, तो मैं आपको चेक करा लूँ एक बार। प्लग इन करते एक बार। ऑन हो चुका है। तो गाइस रिपेयर करने के लिए कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए गाइस प्लीज़।